थाथा पढ़ना इश्क नमाजा रबदे गाना गीत मेरे लई कुल धर्थी काबा सारा जग मसीद थाथा पढ़ना इश्क नमाजा रबदे गाना गीत मेरे लई कुल धर्थी काबा सारा जग मसीद दूसरी नज़ में सपदियां किस्मा जे में दसां सपदियां किस्मा लोकां शोर मचाना है अपनियां शकलां शीशे दे गिच तक तक के मर जाना है बहुत अच्छे ए गजल गम को सीने से किसी तौर लगाया न गया जिन्दगी हम से तेरा बोज उठाया न गया इतनी चुपचाप हवाएं हैं गली कूचों में जैसे बरसों से कोई शहर में आया न गया इतनी चुपचाप हवाएं हैं गली कूचों में जैसे बरसों से कोई शहर में आया न गया जिन्दगी सारी ही तक्मीले हुनर में घुजरी फिर भी सूरज कोई मट्टी में उगाया न गया और आबले हाथ के महनत की गवाही देंगे हमसे कुछ और असासा तो बनाया न गया मेरी गर्दन में मेरी सोच का हम है शक्त मेरे दुश्मन से मेरे सर को जुकाया न गया गम को सीने से किसी तोर लगाया न गया जिन्दगी हमसे तेरा गोज उठाया न गया एक सजा और मैं चुप बस अना और मैं चुप आखरी दीब का हाल एक सजा और मैं चुप आखरी दीब का हाल एक सजा और मैं चुप एक हंगामा हर सूद एक खला और मैं चुप बहते वक्त पे इंसां बहते वक्त पे इंसां सब खना और मैं चुप बहते वक्त पे इंसां सब पना और मैं चुप जुस्तजू हक की हर दम एक खुदा और मैं चुप इतना सा गोशवारा है हसाब इमर का इतना सा गोशवारा है तुम्हें निकाल के देखा तो सब खसारा है अजब असूल है इस कारो बारे दुनिया के अजब असूर है इस कारोबारे दुनिया के किसी का कर्ज किसी और में उतारा है अजब असूर है इस कारोबारे दुनिया के किसी का कर्ज किसी और में उतारा है और आखरी शेरा इसका कि ये दो किनारे तो दर्या के हो गए हम तुम क्या कहने क्या कहने मगर वो कौन है जो तीसरा किनारा है कोर गजल के दो तिन चेन है कि कहां आके रुकने थे रास्ते कहां मोड था उसे भूल जा क्या कहने कहां के रुकने थे रास्ते कहां मोड था उसे भूल जा वो जो मिल गया उसे याद रख जो नहीं मिला उसे भूल जा क्या कहने है कहां आगे रुकने से रास्ते कहां मोड था उसे भूल जा वो जो मिल गया उसे याद रख जो नहीं मिला उसे भूल जा मैं तो गुम था तेरे ही ध्यान में तेरी आस तेरे गुमान में क्या कहने है क्या कहने। सबा क्या गई मेरे कان में मेरे साह था उसे भूल जा वो तिरे नसीब की बारेशें किसी और चhट पे बरस गई उसे भूल जा उसे भूल चाहिए अब मैं आखिर में आपको एक ऐसी नज़ सुनाता हूँ तो ये नज़ आप सब बच्चों के नाम इस कॉलिज के दरो दिवार के नाम और इस वक्त के नाम जो मैंने यहां गुजारा है एक कमरा इंतहान में बे निगाह आखों से देखते हैं परच्चे को बे निगाह आखों से देखते हैं परच्चे को बे ख्याल हाथों से अन बने से लफजों पर उम्लियां गुमाते हैं या सवाल नामे को देखते ही जाते हैं बेख्याल हाथों से अन्मने से लफजों पर उमियां गुमाते हैं या सवाल नामे को देखते ही जाते हैं हर तरफ कनक्षियों से बच बचा के तकते हैं दूसरों के पर्चों को रहनुमा समझते हैं हर तरफ कनक्षियों से बच बचा के तकते हैं दूसरों के पर्चों को रहनुमा समझते हैं शायद इस तरह कोई रास्ता ही मिल जाए बेनिशा जवाबों का कुछ पता ही मिल जाए मुझको देखते हैं तो जू जवाब काफी पर हाशिये लगाते हैं दाइरे बनाते हैं जैसे इनको पर्चे के सब सवाल आते हैं क्या कहीं है मुझे को देखते हैं तो जो जवाब काफी पर हाशिये लगाते हैं दाइरे बनाते हैं जैसे इनको पर्चे के सब सवाल आते हैं इस तरह के मनजर मैं इमतहान गाहों में देखता ही रहता था नकल करने वालों के नितने तरीकों से आप लुट लेता था दोस्तों से कहता था किस तरफ से जाने ये आज दिल के आंगन में एक ख्याल आया है सेक्ड़ों सवालों सा एक सवाल लाया है किस तरफ से जाने ये आज दिल के आंगल में एक ख्याल आया है सेंकड़ों सवालों सा एक सवाल लाया है वक्त की अदालप में जिन्दगी की सुरब में ये जो तेरे हाथों में एक सवाल नामा है किसने ये बनाया है? किस लिए बनाया है? कुछ समझ ज didn't you lie सेंक्रों सवालों सा उस सवाल लाया है वक्त की अदालत में जिन्दगी की सूरत में ये जो तेरे हासों में एक सवाल नामा है किसने ये बनाया है किसलिए बनाया है कुछ समझ में आया है जिन्दगी के परचे के सब सवाल मुश्किल है सब सवाल लाजिम है क्या कहने जिन्दगी के पर्चे के सब सबाल मुश्किन है बे निगाह आंखों से देखता हूँ पर्चे को बे ख्याल हाथों से अन्बने से लफजों पर उंगलियां घुमाता हूँ हाशी लगाता हूँ दाइरे बनाता हूँ या सवाल नामे को देखता ही जाता हूँ मुझे फित्रत के हुसने बे नहायत से महबत है कि मैं खुद इसका हिस्सा हूँ इसी की बे कनारी में मुझे हैवान नहने दो मुझे रोबोट बनने से बहुती खौफ आता है मुझे रोबोट बनने से बहुती खौफ आता है नचीनो मुझ से मेरे खाब की ये अन्बनी दुनिया मेरे रिष्टे मेरे हम्दम किताबें शायरी मौसम मेरे रिष्टे मेरे हम्दम किताबें शायरी मौसम मुझे रोबोट की सूरत मशीनी जिन्दगी की बेसमर भटी में मत दालो क्या कहने मुझे रोबोट की सूरत मशीनी जिन्दगी की बेसमर भटी में मत दालो मेरी पहचान रहने दो मुझे इंसान रहने दो क्या कहने